हाय गुड इवनिंग फ्रेंड्स, वेलकम टू द ऋषभ एकेडमी चैनल। फ्रेंड्स, आज हमारा जो छोटा सा वीडियो है, बहुत ही शॉर्ट टाइम का, उसमें आप लोग को हम बताएंगे कि राइटिंग को किस तरह से इम्प्रूव किया जाए। ठीक है, तो आप लोग जैसा देख रहे हैं कि ये जो राइटिंग लिखी हुई है, ठीक है, ये मेरी हैंड राइटिंग है। आप लोग देख रहे हैं कि कितना अच्छा लग रहा है। तो इसी तरह से आप लोग जब एग्ज़ाम में लिखते हैं तो हैंड राइटिंग अच्छी रहती है, तो नंबर भी अच्छे अच्छे मिलते हैं आप लोग को। ठीक है, तो इसी हैंड राइटिंग को इम्प्रूव करने के लिए हम आपको एक और नया वीडियो लाने वाले हैं। उस वीडियो को आप ज़रूर से देखिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिएगा फ्रेंड। ठीक है, वीडियो का वेट कीजिए, नेक्स्ट टाइम आप लोग को ये वीडियो